बर्तमान आम तेल गरम करी इटा तेल पर चीनी टी पड़ी तारपर प्याज भी भाजबे ब्राउन हबार तक भाजबे आउ प्याजटा ब्राउन होकर भाजी आसलान भाजी हो सारा पर भाजी गलान यहाँ देखूँ फॉलो आवर यूट्यूब चैनल फॉर मोर रेसिपी देखो प्याज आम भाजी हो सारान तार पर आम इथे आम मसला पकामा मसला ने मसलार आम पड़ी प्याज पेस्ट होइए अदा लसुन आमर पड़ी जीरा धनिया सब प्रकार पेस्ट इतने पड़ी तो आम यहाँ पकईदमा मसला पड़ी सारा पर मसला जो भाजी हबार तो आम टे घाटमा यहाँ जहाँ कि बढ़िया फ्लेवर आसवा और भल लगवा खाइबार तो देखना आखिर भाजी हो सब देख हल्दी पड़ी आवश्यक मुताबक आमर यहाँ नून टी पकईदमा आम नून आम पछे चिकेन भी टी दमा जार फल कि आमको भल लगवा एवं फिलहाल टी था तापर आम भारतर झाल लाल मसला टंका पैकेट आसी यहाँ पैकेट भी आसी इटा आम खाड़मा भारतर झाल लाल टी पड़ झाल लाल हाँ झाल लाल पड़गला तापर एवरेस्ट चिकेन मसला देवी यहाँ बहुत बढ़िया सस्ता भी आसी 5 टका आसी 5 टकियार काटी कर दियो काटी पात घंटा काटी कर दियो मसला सब पकईदेवी तापर यहाँ भल भाव मिक्स करमा कैमरामैन मिक्स करला मात्रा पातल घटा देकर भाजी दमा यहाँ जान लगे फ्लेवर पले आबार खटा फ्लेवर टे पातल घटा देदे आमर ब्राउन हवा लगुचे देखमा बोले आगे ब्राउन हवा स्मेल भी टिके आसवा स्टार्ट हो गलान तो ये तली ना लगी बोलिक आम टे पैन देदमा ये टे मात्रा अल्प मात्रा यहाँ मजा बुतर पैन आसबे फ्लेवर है मजार टे भाई पैन देखे आम क्या करना झाँकी दमा नादो करदमा टे यहाँ आमर ये डिश ना देदमा आम चिकेन चिंगुड़ी भल भल चिकेन के इटा टे आम गोटे बोल धोईदमा चिकेनटा यहाँ आमर चिकेन अना होचे हैदराबाद रू आसचे तो इतार ना देदमा हैदराबादी चिकेन भाजी हो आसलान यहाँ दे इतार आम चिकेन पकामा आम चिकेन आन पवन मिश्र चिकेन आम यहाँ मसलार क्या करमा भल से टे मिसामा मसला तो चिकेन जिते बेला मसलाटा मिसवा देखबार कि आमको पड़ा कि ये भल से मिसुचे कहले कि सबुआड़े मसला आमको भेदबार अच्छे ना भल ना लगे है आम अलगामा जो अलगामा आमको गोटे मस्त सीन देखबार के सीनटा पूरा जबरदस्त सीन है यहाँ घाटीदमा पैन यहाँ सब आम पैन टिके भी नहीं दे किंतु यहाँ चिकेन जो पैन सी बाहरी जाए आपण मैंने देखिपे यहाँ आमर चैनल के लाइक करूँ सब्सक्राइब करूँ भल लगला बेले निज सांग मान संगे शेयर कर दुई गाछ दुई जिल्ला तर एक नंबर ये बने जो लागवा तर जाते टेस्ट कर देखना